दोस्तों मैं हूँ रायन कुमार मौर्य, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल झंकार बनारस। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन के बाहर का नज़ारा, और वो भी रात का नज़ारा। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। दोस्तों आप देख रहे होंगे इस रेलवे स्टेशन को रंग बिरंगे लाइटों से बहुत ही सुंदर सजाया गया है। और इस समय अपने बनारस में बहुत ही ज़्यादा ठंड है, जिसकी वजह से कुछ कम यात्री नज़र आ रहे हैं। आप देख रहे होंगे सामने। दोस्तों यह है एक छोटा सा इंजन, और यह एक सेल्फी पॉइंट भी है, यानी इस पे बैठकर आप फ़ोटो भी खिंचवा सकते हैं। आप देख रहे होंगे कुछ लड़कियां फ़ोटो भी खिंचवा रही हैं बैठकर। और इसी स्टेशन के बाहर आप देख रहे होंगे यह है वाहन स्टैंड पार्किंग, और काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। और इसी के सामने आप देख रहे होंगे पुल का भी निर्माण हो रहा है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, और कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं, उन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही।